बायोकेमिक के मैंने बताया था टिकियाँ हैं लेकिन ज़रूरी नहीं है कि टिकियाँ हों इसको गोलियों में भी दिया जा सकता है इसको पानी में भी दिया जा सकता है बायोकेमिक का अब आपने सवाल उठा दिया तो इसका भी तारफ़ करा दूँ इसको इसका दूसरा नाम है ट्वेल्व टिश्यू रेमिडीज़ इंसानी जिसम में जो खून का निज़ाम है इसमें एक निज़ाम है इसको इलेक्ट्रोलाइट कहा जाता है और इलेक्ट्रोलाइट वो निज़ाम है जो उसकी बरकी क़ोतों को जिसम के मुतवाज़न रखता है और उसके मतवाज़न रहने के नतीजे में मुख्तलिफ़ जिसमानी खुलों, खुलियों से दिमाग के ज़र्र जिगर वग़ैरह सब जगह से कुछ मादे निकल कर इसमें दाखिल हो रहे हैं वो फिर बाहर निकलते हैं कुछ उनमें दाखिल हो रहे हैं ये निज़ाम अगर बिल्कुल मुतनासब रहे जैसा कि खुदा ने बनाया है तो अमूमन जिसम को सेहत जिसम में सेहत रहती है ये ट्वेल्थ इशूज़ जिन सॉल्ट से या जिन कीमयाबी इमादों से बने हुए हैं उनके उनके ज़रिए जो होम्योपैथी दवाई बनाई जाती है उसको कहते है। बाया कहते हैं बाया मैने ज़िंदगी और कैमिक केमिकल का ख़ुलासा तो वो केमिकल्स जो जिनको ज़िंदगी बनाती है और जो ज़िंदगी को बरकरार रखने के लिए ज़रूरी हैं इनका जब तोज़न बिगड़े तो फिर बहुत गहरी बीमारियां पैदा हो जाती हैं लेकिन बीमारियों के आगाज़ में भी या आम बीमारियों में भी इन इस इलेक्ट्रोलाइट पर कुछ असर ज़रूर पड़ता है तो ये दवाएं अमूमन इलेक्ट्रोलाइट को दुरुस्त करके फिर जिसम की दफा को बहाल करती हैं और अल्लाह के लगफल से बड़ा फ़ायदा पहुँचता है उनमें एक दवा सिलेशिया है तो पहले तो मैंने आपके सवाल का जवाब दे दिया ना कि बायोकेमिक किसको कहते हैं है, है होम्योपैथी ही अच्छा। उसी की है नहीं होम्योपैथिक ही है होम्योपैथिक में जो बारह दवाएँ जिसम के इलेक्ट्रोलाइट का हिस्सा हैं उनको बायोकेमिक कहते हैं और बाज ऐसे होम्योपैथ हैं जो समझते हैं कि बायोकेमिक के अंदर रहते हुए वो हर बीमारी का इलाज कर सकते हैं और इसलिए ये एक अलग शाख बन गई चुनाचे जो होम्योपैथ हैं वो बायोकेमिक भी इस्तेमाल करते हैं लेकिन जो बायोकेमिस्ट कहते हैं अपने आप को वो सिर्फ़ बायोकेमिक की बाद के अंदर रहते हैं और चूँकि बार बार तजुर्बा कर चुके हैं उनको कुछ महारत हो जाती है किसी हद तक वो फ़ायदा उठा लेते हैं लेकिन ये मुमकिन नहीं है कि सौ फीसदी बायोकेमिक के अंदर रहते हुए ही हर बरस का मौसर इलाज किया जा सके क्योंकि जहाँ इलेक्ट्रोलाइट बिगड़ेगा वहाँ ज़रूर ये इसकी ज़रूरत आएगी जहाँ इलेक्ट्रोलाइट नहीं बिगड़ा और और बीमारियाँ ऐसी मौजूद हैं जिनसे जिसम का दिफा कमज़ोर हो गया वहाँ ज़रूरी नहीं कि बायो फ़ायदा दे